हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारी चैनल चिराग व्लॉग्स में। और आज के इस वीडियो में हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली सिरप टेस्क्यू डीएक्स के बारे में बात करेंगे। तो बात करते हैं टेस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में। तो उसे ग्लूक्रोस नाम की कंपनी बनाती है, पर उसको बनाने में 3 दवाओं के मिश्र का यूज़ होता है। तो वो कौन कौन सी 3 दवा है? तो कौन कौन सी 3 दवा है वो पहले जानते हैं। तो फेनाइलेफ्रिन, डेक्सोमेथाप्रान और क्लोरोफ्लेनामाइन, इन 3 दवाओं का मिश्रण करके टेस्क्यू डीएक्स सिरप को बनाया जाता है। अब बात करते हैं कि टेस्क्यू डीएक्स सिरप क्या काम में आती है और इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए। तो टेस्क्यू डीएक्स सिरप नॉर्मली सूखी खांसी, ड्राई कफ में, उसके अलावा वो आँखों से पानी निकलता है, नाक बंद हो जाती है या छींक आती है, तो भी टेस्क्यू डीएक्स सिरप का उपयोग किया जाता है, इस्तेमाल होता है। अब टेस्क्यू डीएक्स सिरप ये सब जो बीमारी है उसमें इस्तेमाल कैसे करें। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि टेस्क्यू डीएक्स सिरप है, उसे अपनी मर्जी से या किसी और की बातों या किसी और की सिफारिश से ना कि आपको नहीं लेना चाहिए टेस्क्यू डीएक्स सिरप। उसको लेने से पहले हमें डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह जरूर लेनी चाहिए। उसके बाद ही टेस्क्यू डीएक्स सिरप का इस्तेमाल करें। तब बात करते हैं कि भाई नॉर्मल डोज क्या है। तो नॉर्मल डोज की बात करें तो 5 साल से बड़े और 12-15 साल से छोटे जो बच्चे हैं उनको 5 ml दिन में 2 बार या 3 बार दे सकते हैं। और जो बड़े हैं 15 साल से और युवावस्था के जो लोग हैं उसको 10 ml दिन में 2 बार या 3 बार दे सकते हैं। मगर फिर भी किसी कंडीशन में पेशेंट की जो बीमारी है, आयु है और लिंग, उन सब को जान के वो ये दवा का डोज तय किया जाता है। और किसी किसी कंडीशन में अगर जरूर पड़ती है तो डॉक्टर की सलाह लेके आप उसको ज़्यादा या कम डोज कर सकते हैं। अब बात करें कि उससे कब नहीं लेना चाहिए या कौन सी परिस्थिति में वो नुकसानकारक हो सकती हैं। तो आपको अगर कोई किसी प्रकार की गंभीर बीमारी है या और इसके साथ कोई दूसरी दवाई चल रही है, तो ऐसी कंडीशन में आप टेस्क्यू डीएक्स सिरप लेने से पहले डॉक्टर या किसी की सलाह ले लें। दूसरी कि जैसे कोई लेडीज प्रेग्नेंट है या बच्चे को दूध पिला स्तनपान कराती है, तो भी टेस्क्यू डीएक्स सिरप लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह लें। पर आपको कोई और भी बीमारी है और आपकी दूसरी दवाई चल रही है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप ये दवाई लेने से पहले डॉक्टर की परामर्श लें। और बात करते हैं कि उससे फ़ायदे क्या होते हैं। तो जैसे मैंने पहले बताया कि टेस्क्यू डीएक्स सिरप सूखी खांसी में काम करती है। अगर आपका नाक बंद हो गया हो, छींकें आ रही हो, तो ये टेस्क्यू डीएक्स सिरप ऐसी कंडीशन में फ़ायदा रखती है। और अब लास्ट में बात करते हैं कि इसकी प्राइस क्या है। तो प्राइस की बात करें तो हाल में उसकी प्राइस 99 है। मगर ये जो प्राइस है वो बढ़ सकती है या कम भी हो सकती है। जे जो समय आप लेने जाओ उस समय जो प्राइस होगी उसके हिसाब से आपको मिलेगी। तो ये थी हम टेस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में आपको कुछ जानकारी। आपको अगर हमारा वीडियो कैसा लगा वो हमें कमेंट बॉक्स में बताना। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आप खुश रहें और हेल्दी रहें।